छाती में जमा कफ से छुटकारा पाने के लिए, इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, पुराने कफ को दूर करने के लिए आज मैं एक देसी और घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ। नमस्कार, मैं हूँ प्रिया शाह और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस YouTube चैनल पे। इस उपाय के लिए हमें सिर्फ 2 चीज़ों की आवश्यकता है। सबसे पहली चीज़ जो लेनी है वो है 1 गिलास पानी। इस 1 गिलास पानी को गर्म करना है, काफ़ी अच्छे से गर्म करना है। गर्म करने के बाद उसे थोड़ा नॉर्मल होने दीजिए। थोड़ा नॉर्मल हो जाने के बाद दूसरी चीज़ ऐड करनी है उस पानी में। दूसरी चीज़ जो लेनी है वो है सौंठ का पाउडर। आधा चम्मच सौंठ का पाउडर उस 1 गिलास पानी में ऐड करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद उस पानी को पी जाइए। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो याद रखनी है वो ये है कि इस पानी का सेवन 3 से 5 दिन से ज़्यादा नहीं करना है, यानी कि 3 से 5 दिन तक ही करना है और इतने दिनों में आपको रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। छाती में जमा हुआ कफ या तो मड थ्रू या तो नाक या फिर मुंह के थ्रू निकल जाएगा। जिन लोगों की इम्यूनिटी डाउन है, यानी कि जो लोग बार बार बीमार पड़ते रहते हैं, उन लोगों के लिए ये काफ़ी असरदार उपाय है। टीबी की समस्या से भी छुटकारा मिल सकता है इस पानी का सेवन करने से। इस पानी का सेवन दिन में 1 या मैक्स टू मैक्स 2 बार कर सकते हैं। 1 बार करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसे ज़्यादा इस्तेमाल करने से जलन भी हो सकती है। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगता है तो इसे शेयर कीजिए और अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे।